क्या आपने कभी नोटिस किया है कि घरों पर जो भी सरिया यूज़ की जाए, लोहा यूज़ किया जाए, उन पर तुरंत जंग आ जाती है और वो गलकर ख़राब भी हो जाते हैं, जबकि रेल की पटरियां तो वो खुले में पड़ी रहती हैं सालों साल तक, उन पे ढंग से जंग ही नहीं आती, वो ख़राब ही नहीं होती। आखिर ऐसा क्यों? तो दरअसल रेल की पटरियों को बनाने के लिए आम स्टील का यूज़ नहीं किया जाता, उन्हें बनाने के लिए मैग्नीज स्टील का यूज़ किया जाता है, जिसके लिए मैग्लाई और स्टील के एक खास मात्रा में मिश्रण को पिघलाकर इस तरह की स्टील को तैयार किया जाता है, जिससे उस पर जंग नहीं आती और पटरियां सालों साल तक सही चलती रहती हैं। वैसे गाइस, क्या इस तरह की स्टील मार्केट में भी मिलनी चाहिए ताकि घरों के गेट, जंगले, इन पर जंग ना आए और ये भी अच्छे समय तक चल सकें।